भारत माता की जय। आधुनिक तकनीक का उपयोग देश के 130 करोड़ नागरिकों की सुरक्षा एवं उनके कल्याण के लिए ही करना चाहते हैं। को तो ऐसा लगा कि न जाने क्या बात टीवी से आएगी। क्रेडिट पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को जाना चाहिए, जिस नेता ने इसकी बुनियाद डाली है। भारत माता की जय।